नींद में गाड़ी चलाने से देख लो भाई कितना बड़ा नुकसान हो सकता है। आप सावधान हो जाइए। रात को अगर गाड़ी चला रहे हैं तो देखो ये ट्रक वाले ने उस ट्रक वाले को इतनी जोर से इम्पैक्ट किया है कि पीछे तरफ ताला पूरा टूट चुका है और साथ में ये ट्रक का पूरा इंजन का एक साइड खत्म हो चुका है। तो भाई अगर नींद आता है तो आराम कर लो, लेकिन रात में गाड़ी मत चलाओ। सावधान रहें, सतर्क रहें। ये कटघोरा से जो अंबिकापुर जाने वाली रोड पे ये घटना हुआ है, बहुत ही खतरनाक है। और सामने है घाटी। स्पीड और ओवरटेक के चक्कर में हुआ ये एक्सीडेंट।